जय हिंद जय भारत दोस्तों। लोग कहते हैं आपसे वीडियो बना के सिर्फ बातें करते हो। हमने बातें नहीं शुरुआत कर दी है पशुओं के लिए, मतलब बेजुबान पशु मित्रों के लिए। ये देखो दाता ने, देख रहे हो आप सब लोग, इतने सारे दाता है हमारे पास जो जानते हैं कि हम सिर्फ बातें नहीं, हम करते हैं काम। ये बेजुबान पशु पक्षियों के लिए पानी के कुंडे रेडी हो गए हैं। ये देखिए।